राम नारायण राम। धरती ने जत्ते भगवान ने बनायो है, तत्ते भगवान अल्लाह लोकान प्रकृति रिपाय करबा ने कही हुए। पर लोक धर्म और जाति रिपाय में ला गया है, नेचर सु सीखनो छोड़ी दियो। लोका ने सूरज सु सीखनो चाहिए कि वो अपनी रोशनी धरती पर सब जगह फैला देवे है। वो निस्वार्थ भाव सु सेवा करवे है, बदला में कदी कछु मांगतो नी। धरती ने बजावे खातर सूरज घनी मेहनत करवे है। एक दिन वो भी गुम हो जाएला। पहले और आज भी किते गामा में कुआरी आंच पर रांध हो जाए। उससु उखनो धूना हवारी वजह सुन आकाश में फैल जावे है। सोच जो जद धरती पर हवा नहीं होती तो धूना एक थाम अटक जातो। इको कारण लोका ने भारी मुश्किला उठानो पड़तो। इसलिए लोका ने हवारा नीति, कर्म, आदर्श और त्याग को सम्मान करना चाहिए। सिर ते लेके पाव तक मानुष रा शरीर में 70% पानी है। जे ताप आपारा अंदर है वो सूरज को ही ताप है। जे रकत आपारा अंदर है वो हृदय सु शुद्ध होके शरीर बाकी अंगा में पहुंचे है। ई जीवन चालू होवे ते लेके मृत्यु तक चालू रहवे है। प्रकृति री जे शिक्षाएं वो हर एक ने फॉलो करनी चाहिए। रुख बिरखा, हवा, पानी ये कदी भी प्रकृति ने नुकसान नहीं देवे, उल्टा ही तो जीवन देवे है। धरती पर तो आजकल घनो प्रदूषण फैलियो है। अरे प्रदूषण फैलान वाला भी तो मानुष ही है। धरती पर जेत्रो युद्ध चालू है वो भी इसलिए है कि धरती पर व्यक्तिगत मालिकाना हक है। यो लड़ाई है पैसा, घमंड और धरती रा नीचे रा खनिज पदार्था खातर। जब तक धरती सु ओनरशिप व्यक्तिगत हक नहीं हटेगो तब तक कोनी सुधर सके। धरती पर जद कोनी धनी घर में जन्म लियो तो वो भी धनी बन जावे है। ई सिस्टम ठीक कोनी और लोका ने भी मौका मिलनो चाहिए धनवान बनन को। संविधान होवन का बाद भी धरती सु दुएक नहीं गयो। आज भी गरीबी फैली पड़ी है। इंदिरा गांधी कहा था कि गरीब हतासा पन हटायो तो गरीब नहीं। पहले जद एक्ट्रेस ने डायरेक्टर स्क्रिप्ट देतो तो उनको कदी फर्क नहीं पड़तो कि स्क्रिप्ट में के लिखे लो है। वो तो केवल डायलॉग बोलिया करया, कब धर्म रा खिलाफ कब समर्थन में। आज वही एक्ट्रेस पॉलिटिक्स में आ गया और फिर भी वही किरदार निभाया करया। जे स्क्रिप्ट दी जावे वो ही बोलिया करया, जो नहीं बोले तो अगला चुनाव में टिकट नहीं मिले। ई तो उन रो पॉलिटिकल बिजनेस बन गयो। इसलिए लोका ने सेलिब्रिटी रा पीछो नहीं करनो चाहिए। धर्म और बाकी बातां जो वो बतावे उसे फॉलो नहीं करनो। वो तो बस आपरो काम करया। लोकतंत्र में हर एक ने हक है आपरो मनपसंद कैंडिडेट चुनबो, पन फिर भी जनता बेवकूफ बन जावे है। खुद रो निर्णय नहीं करे, दूसरा री सुन के वोट देवे है। इसलिए जनता ने विनती है आप आपरो निर्णय खुद करो, कोनी और बाता में नहीं आओ। आपान आवन वाली पिए खातर कछु सारू करनो चाहिए। एक साफ नेजर, साफ पानी देवन खातर सिर्फ पैसा छोड़बो काफी कोनी। लोका ने जागरूक होनो पड़ेगो। पीएम मोदी ने व्यक्तिगत संविधान हटाव के नेजर को संविधान लानो चाहिए। जनता ने मोदी सु उम्मीद है कि वो देश रो भलो करसी, तो उन नई उम्मीदा पर खरो उतरनो चाहिए। हर एक व्यक्ति सु उनने उनरी समस्या पूछनी चाहिए। धरती पर जात पात को नहीं होनो चाहिए। लोका ने अपनी आवन वाली पिए खातर नीक माहौल देवनो चाहिए। गारिम काननी लोका ने नेचर सु प्रेम करनो चाहिए और नेचर रा नियम फॉलो करया चाहिए। राम नारायण राम रो जाप कर जो इसु मन ने शांति मिलसी।